अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। वीवर्स, मैं डॉक्टर ज़ीशान महबूब आपको मेरे होम्योपैथिक चैनल पर बहुत बहुत खुश आमदीद। वीवर्स, मौसम की तब्दीली की वजह से आजकल हर घर में कोई ना कोई ऐसा शख्स ज़रूर मौजूद है जिसे नज़ला ज़ुकाम या खांसी की शिकायत ना होती हो। ख़ास तौर पर ये छोटे बच्चों में पाया जाता है या फिर बड़ी उम्र के बुज़ुर्गों में पाया जाता है, क्योंकि उनमें इम्यूनिटी का लेवल बहुत ही कम होता है और इम्यूनिटी की कमी की वजह से ये बीमारी उन पर बहुत जल्दी हमला आवर होती है। तो वीवर्स, आज मैं आपको चंद ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में बताऊंगा जिसको आप इस्तेमाल कर लें तो आपका ये मसला मुकम्मल तौर पर ठीक हो सकता है। अक्सर लोगों के दिल में होता है या ज़हन में होता है कि नज़ला ज़ुकाम शुरू हुआ है तो इसे हम मेडिसन का इस्तेमाल ना करें। अगर ये रुक गया तो हमारा सर फटने लगेगा या हमारा सर वज़नी हो जाएगा और नज़ला सर को पड़ जाएगा। तो वीवर्स, मैं आपको बताता चलूँ कि अगर हम इसका बरवक्त इलाज ना करें तो ये नमूनिया की शक्ल इख्तियार कर जाता है। ये इन्फ्लुएंज़ा वायरस के ज़रिए हमारे जिस्म में दाखिल होता है। तो वीवर्स, आपसे मैं यही कहूँगा कि अगर आपको नज़ला ज़ुकाम की शिकायत हो रही है तो इसे फ़ौरी कवर करें। अगर आप इसे टाइम पर कवर नहीं करेंगे तो ये नमूनिया की शिकायत इख्तियार कर सकता है और फिर आपको बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है। मौसम की तब्दीली की वजह से हमारी बॉडी का टेम्परेचर जैसे ही चेंज होता है और इम्यूनिटी लेवल कम होने की वजह से ये बीमारी हमारे जिस्म पर हमला आवर होती है। और अगर आपको नज़ला ज़ुकाम हो चुका है तो आप कोशिश करें कि आप अपने बुज़ुर्गों के पास या छोटे बच्चों के पास ना जाएं, उनसे थोड़ा फ़ासला बनाए रखें, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी पहले ही कमज़ोर होती है और जब आप उनसे मिलेंगे, उनके पास बैठेंगे तो उन्हें ऑटोमेटिक ये बीमारी हो सकती है और उसे भी आप नज़ला ज़ुकाम ट्रांसफ़र कर सकते हैं, क्योंकि ये एक वायरल डिज़ीज़ है, एक इंसान से दूसरे इंसान में दाखिल होती है। अगर आप उसके पास बैठकर खांसी करेंगे तो खांसी के ज़रिए जो पानी के ज़र्रात आपके मुंह से निकलेंगे तो वो जब दूसरे शख्स पर जाएंगे तो ऑटोमेटिक वो इस बीमारी में मुब्तला हो सकता है। जैसे कि पिछले दिनों में कोरोना वायरस बहुत तेज़ी से पूरे दुनिया में फैला था और उसने अपनी लपेट में बहुत ज़्यादा लोगों को लिया और कई अपनी जान से भी गए। इसी तरह नज़ला ज़ुकाम भी एक वायरल डिज़ीज़ है, लेकिन इसको हम आसानी से कवर कर सकते हैं अगर इसका बर वक्त हम मेडिसिन का इस्तेमाल करें तो 1-2 दिनों में ही मरीज़ ठीक हो जाता है। तो वीवर्स, अगर आपको नज़ला ज़ुकाम की शिकायत होती है तो कोशिश करें कि आप अपनी पॉकेट में रुमाल, टिशू या कोई कपड़ा लाजमी रखें कि जब भी आपको छींक आए या नज़ला साफ़ करना हो, नाक को साफ़ करना हो तो आप रुमाल का इस्तेमाल करें या टिशू पेपर का इस्तेमाल करें। और जब भी आप किसी से सलाम लें तो आप हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल लाजमी कर लें, क्योंकि जब आप अपने हाथ से अपना नाक साफ़ करेंगे और आपके हाथ को वो जरासीम लग जाएंगे और जैसे ही आप किसी के साथ सलाम करते हैं और अगले बंदे का अगर इम्यूनिटी लेवल कमज़ोर हुई तो वो ऑटोमेटिक इस मर्ज़ में मुब्तला हो सकता है। इसलिए कोशिश करें कि हैंड सैनिटाइज़र का इस्तेमाल लाजमी करें। दूसरे नंबर पर टिश्यू पेपर, रुमाल अपनी जेब में लाजमी रखें और तीसरे नंबर पर अगर आपको छींक आ रही है तो आप अपना हाथ मुंह पर रखें या रुमाल को अपने मुंह पर रख लें, ताकि जो आपके मुंह से ज़र्रात हों वो हाथ या रुमाल पर ही गिरें, ना कि किसी दूसरे शख्स पर जो आपके पास बैठा हुआ है। तो वीवर्स, अगर आप किसी ऐसी जगह पर बैठे हैं, मतलब पब्लिक प्लेस में बैठे हैं और वहाँ पर अगर आपको छींक आती है, नज़ला ज़ुकाम है, तो आपके पास जितने भी कमज़ोर इम्यूनिटी वाले लोग होंगे वो बहुत जल्द इस मर्ज़ में मुब्तला हो सकते हैं, क्योंकि ये एक वायरल डिज़ीज़ है, एक इंसान से दूसरे इंसान में बहुत जल्दी ट्रांसफ़र होती है और ये इन्फ्लुएंज़ा वायरस के ज़रिए हमारे जिस्म में दाखिल होती है। और अगर आप घर में मौजूद हैं और हीटर का इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब अपने जिस्म को गर्म कर रहे हैं और जैसे ही आप
ہیٹ والی جگہ سے کسی ٹھنڈی جگہ پر جائیں گے اور اچانک آپ کا باڈی کا ٹمپریچر چینج ہوگا تو بھی آپ کو یہ مرض ہو سکتی ہے۔ یہ تھی وجوہات جس کی وجہ سے ہمیں نزلہ زکام کی شکایت ہوتی ہے۔ تو ویور اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم کون سی ایسی ہومیوپیتھک میڈیسن کا استعمال اگر کریں گے تو یہ مرض ہمارے جسم سے نکل سکتی ہے۔ تو ویور سب سے پہلے ہومیوپیتھک میڈیسن میں جو ٹاپ پہ میڈیسن ہیں وہ ہیں ایکونائٹ 30، آرسینک ایلبم 30 اور فیرم فاس 30۔ یہ تینوں میڈیسن آپ نے استعمال کرنی ہے۔ اگر آپ کو بہت تیزی کے ساتھ بخار بھی ہو رہا ہے، ساتھ میں نزلہ زکام کی شکایت ہے، تو آپ اس کے 2 قطرے ہر 2 گھنٹے بعد اپنی زبان پر ڈائریکٹ ڈالیں یا 1 چمچ پانی میں ڈال کر اسے استعمال کریں۔ اس سے آپ کا یہ مسئلہ 1 دن میں ٹھیک ہو سکتا ہے۔ تو ویورز اگر آپ کو یہ مسئلہ 2 سے 4 دن لیٹ ہو چکا ہے، مطلب پہلے کا ہو چکا ہے، تو ساتھ میں آپ کو کھانسی کی علامات شروع ہو چکی ہیں، تو آپ اس میڈیسن کے ساتھ برائیونیا اور ایپیکاک 30 کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آپ نے اسے استعمال کیسے کرنا ہے؟ آپ نے آرسینک ایلبم، ایکونائٹ اور تیسرے نمبر پر فیرم فاس 30 ان کو آپ نے ٹیبلٹ فارم میں بھی استعمال کر سکتے ہیں یا پھر آپ ڈراپ میں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ڈراپ میں آپ نے ان کے 2 قطرے دن میں 3 دفعہ استعمال کرنے ہیں۔ اگر یہ آپ کو اچانک ہوا ہے اور بہت تیزی کے ساتھ ہوا ہے تو آپ اسے 2 گھنٹے بعد رپیٹ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کو یہ مسئلہ کافی ٹائم سے ہو چکا ہے تو اسے آپ 2 قطرے دن میں 3 دفعہ 1 چمچ نیم گرم پانی میں ڈال کر استعمال کریں۔ انشاءاللہ 2 سے 3 دن میں آپ کا نزلہ زکام مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ اور اگر آپ کو ساتھ میں کھانسی کی شکایت ہو رہی ہے تو کھانسی میں آپ برائیونیا 30 اور ساتھ میں ایپیکاک 30 کا لازمی استعمال کریں۔ اس سے آپ کی چیسٹ کی جو پرابلم ہے اور ساتھ میں جو آپ کو کھانسی کے ساتھ وومٹنگ کی شکایت ہو رہی ہے وہ بھی مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گی۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویورز اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور لاسٹ میں بیل آئیکن لازمی دبا دیں تاکہ آپ کو نئی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیوز موصول ہوتی رہیں۔ شکریہ۔